मर्सिडीज बेंज S250 भाई, ये उसका गियर बॉक्स का ISM। इसको हम खोल रहे हैं, चेक कर रहे हैं। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, अंदर मीटर में गियर की कोई लाइट नहीं आ रही है, कोई सिग्नल नहीं है। हमने ये निकाला है, अभी दिखाते हैं आपको। ये इधर लगा होता है भाई, ये इसका लीवर है गियर का, उसको शिफ्ट करता है। उसमें मोटर होती है, ISM में मोटर होती है। ये ISM है बेंज का, हमने खोल दिया है। देखो अंदर ऐसा होता है भाई, ये मोटर होती है, ये मोटर है, एक मोटर ये होती है छोटी वाली। बाकी हम इसको चेक करते हैं क्यों नहीं काम कर रहा है, क्या है।